सो गाइस आप लोग देख सकते हो मेरा हेयर स्टॉप करते आया है. Hey guys, welcome and welcome back to my channel online shopping haul guys. I can't wait to show you what I got today. So guys आज मैंने एक हेयर क्रीम पर ऑर्डर किया था, आप लोग देख सकते हो. अभी तक ओपन नहीं किया है मैंने, सो अभी मैं ओपन कर लूँगी इसको. So guys ये वाला है, एज यू कैन सी इसमें एक रिव्यू के लिए है, 5 स्टार रिव्यू. सो है यू कैन विन अप टू 500 रुपीज़ है इसमें. इसको भी दे दिया है. इसमें दिखा रहे पर्पल कलर, पता नहीं किस कैसा कलर आएगा. मैं ओपन करके देखती हूँ. सो गाइस आप लोग देख सकते हो पिंक कलर आया है. सो मैंने पिंक कलर बिल्कुल भी ऑर्डर नहीं की है. मैं बहुत बड़ा आ चुके हैं क्योंकि मैंने मिनी हेयर क्रीम पर ऑर्डर किया था. ये बहुत बड़ा है. सो आप लोग देख सकते हो कितना बड़ा है. मैंने एक्सपेक्ट किया था इससे भी थोड़ा छोटा होगा, बहुत बड़े सा नहीं आया बिल्कुल भी. एंड कलर की एकदम डिफरेंस कलर आया है. मैंने बेरी ब्लैक एंड पिंक कलर का ऑर्डर किया है. एंड इसका लेयर टिको आप लोग थोड़ा सा घुमा सकता है. एंड इसका लेयर तो वाइट है एंड लेयर थोड़ा लंबा है. चल कोई नहीं, तो मैं इसको अभी इस्तेमाल करके देखेगा. टर्न ऑन ऑफ का बटन है. सो एंड भी देख सकते हो कितना बेकार है. ये वाइट जो है वो भी पूरा चला गया है, पुराना जैसा लग रहा है मुझे. टाइम लगता है गर्म होने में. सो अभी इसको ऑन करेगा. सो मैं लेयर को डाल दिया. सो ये ऑन ऑफ का गर्म होने में सो रहा है, जल्दी गर्म हो जाता है. अभी से गर्म हो रहा है इसको. सो अभी से स्टार्ट हो गया, तो मैं देखती हूँ कितना तक काम करता है. गर्म हो रहा है बहुत जल्दी. सो गाइस आप लोग देख सकते हो अभी कितना सेकंड हो गया है. 1 मिनट भी नहीं हुआ है, बहुत ही ज़्यादा जल्दी गर्म हो चुका है ये. सो अभी क्रीम करके देखेगा कैसा होता है. और फिर हेयर को ट्राई करने के बाद मैं सोचूंगी इसको रिटर्न लूँगी या रखूँगी. सो अभी देख सकते हो इतने जल्दी ये गर्म हो चुके हैं एंड ऐसे काम कर रहे हैं. सो गाइस आप लोग देख सकते हो मेरा हेयर को किस तरह से क्रीम हुआ है. का जल्दी जल्दी गर्म भी हो जाता है और जल्दी हो भी जाता है, उतना रुकना नहीं पड़ता. तो इसकी वजह से मुझे इसका बहुत अच्छा लगा. एंड देन मुझे एक चीज़ पसंद नहीं है या इसका, मैंने जिस तरह से कलर ऑर्डर किया था, जैसा कलर ऑर्डर किया था वैसा आया नहीं है, बिल्कुल भी नहीं आया. मैंने थोड़ा सा पिंक एंड ब्लैक ऑर्डर किया था और ये आया है पूरी तरह से पिंक कलर का, लाइट पिंक कलर का. एंड ये थोड़ा वाइट था वो भी जा चुके हैं. एंड बाकी तो सब कुछ अच्छा है. इसका लेयर भी उतना छोटा नहीं है, लेयर भी अच्छा है इसका. एंड जल्दी गर्म भी हो जाता है. सो इसको मैं बाद में डिसाइड करूँगी मैं रिटर्न देती हूँ कि नहीं देती हूँ. सो दैट्स इट. सो गाइस आज का वीडियो इतना ही था. मेरा वीडियो आप लोगों को कैसा लगा और अच्छा लगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर देना. सो बाय बाय, लव यू गाइस.